आपको जानकर हैरानी होगी कि दरियाई घोड़े को तैरना नहीं आता। ये विशालकाय शरीर की वजह से पानी में तैर नहीं पाते, लेकिन ये अपना ज्यादातर समय पानी में ही गुजारते हैं। इन्हें पानी में रहना बहुत पसंद है। यही वजह है कि इन्हें दरियाई घोड़ा, रिवर हॉर्स, कहा जाता है। अगर ये पानी से बाहर निकलते हैं और धूप के संपर्क में आते हैं, तो ये अपनी त्वचा को ठंडा रखने के लिए एक लाल रंग के विशेष तरल का स्त्राव करते हैं। इस लाल रंग के पसीने को अंग्रेजी में ब्लड स्वेट कहा जाता है।